ओए लाडले, आ गए आप। बिस्किट खाना है? नहीं। अंडा तो खाना ही होगा। नहीं। क्या हुआ? एक बात पूछ सकता हूँ? पूछो। मैं तो आपको कितना परेशान करता हूँ ना। फ्रिज पे आके चोंच मार देता हूँ। ट्रे में रखे हुए अंडे भी फोड़ देता हूँ। कभी कभी तो कचरे के डब्बे में मुंह भी डाल देता हूँ। पर आप कभी गुस्से में आकर मेरे खाने में बॉम्ब डाल के तो नहीं खिला दोगी ना? कैसी है ये अनहोनी, हर आँख हुई नम, छोड़ गया जो दूर